हेलो क्या कर रहे भाई? स्कूल रुक जा, मैं आ रहा हूँ, पबजी खेल रहा हूँ। सब गांव पर रहो भी अरे स्कूल नहीं चल रहा हूँ। अरे चला यार दोपहर तक तो पढ़ने ही बेटा टाइम नहीं अच्छा मैं राहुल ले अरे मुन्ना ले यार पुड़िया बिना मजा ही नहीं जाए यार लेके आ जल्दी एक तने तो कह रहे थे चल ले अब आएगा ना मजा पड़ा अरे तो अब यार गया ना तू खाक के मजा आएगा हां मैं तो कह रहा हूं तार मिला ही ले तू हम कर लई वेले चलता बुरा है मारा कौन की तार कोई नहीं यार हेलो हां बोला अभी फोन लगा रहा हूं रुक जाने ठीक है ना मत खाइए कैंसर हो जाएगी जैसा जिंदगी चल रही यार हमें कहिए ना ज़्यादा महंगी आ रही ना देखिए हम जाइए मैं टायर नहीं कहा दिया तू बेकार यार अड्डा ही करना चड्डी सी बांध रखी है चड्डी सी बांध रखी यार अबे तो ठंडा जा मतलब लेट होगा यार। अरे नहीं जा अरे यार याद कर लेता ना वो याद कर ले ओह नो कटिया आ गए कि नहीं कटिया नहीं लगा लंडे लड़की कटिया भी नहीं लगाई कटिया कहाँ की चोरी मैंने खोली थी मैंने खोली थी आई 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 नमस्ते भी नहीं कह रहा प्लान है राजू का स्टाइल ये बाबूराव का स्टाइल लच्चा लेंगे लच्चा चलो होमवर्क बताओ या किताब निकाल लो सर आज बहुत पिटेंगे बेटा आयो नहीं रुक जा पहले रुक जाओ आज भी बोलता रुक जा ब्रो चलो बच्चों आज भी गाने लेते हैं। रविंद्र राजू अजय विक्की यस सर ये भोसड़ी वाला नहीं है फिर नहीं आ रहे काय वो कहाँ है वो बताओ उसका सर वो पबजी खेल रहा है।
बच्चों। पिटोगे लगता है, गाड़ पड़ गई। Oh no! फोन को चैप्टर इतने यार गाड़ फटी जा रही लगते पक्का उठा लूंगा मैं। सर्जरी वो भी जा रहे में नहीं थे तेरी लड़की को चोद रखी रखी कार इतने आई सर्वा कर रही है गलती हो गई सर्वा कर रही है ये चूतिया बना रहा है। तो जानो होमवर्क तो बताया क्या कर रहे तो इसका पिंजा फट गया पिंजे इतने आइए बेटा इतने आइए बैठ जो देखी जो खाया झींगा झींगा खाया जो ऐसी राशन गाते में भाई का जो है ऐसी राशन नहीं गाते ऐसा तेरे सिगरेट नहीं होते और का जब आता पंजाब लीड पे का चिल्ला का बजा Oh no! ऊपर देखो जा रहा तो ले जा सीख लो तो बैठ थे चल रावण ओए नंबर पे देखा मुला तू ज्यादा पेटे हुए निकला ऐसा तेरी माँ को छूट दे जाम तो का स्किन से पारा के ला दे ऐसा यार मैं दम ना अरे यार पीटू मत अरे यार चूती के हम में जो फालतू होमवर्क दे दूं तुम्हें तुम तो होमवर्क नहीं जो अरे यार पबजी खेलना तो पबजी गेम है ओ होमवर्क और का यार ये होमवर्क पंग अरे मैं की ढंग से कर ले के ठीक है ना पढ़ने वालों बैठ गई सीख लो कुछ इससे क्या वैसे ही आगे पे हमेशा देख लीजिए कल देख लियो सर फोटो कॉपी करा के लाऊंगा जाके पढ़ने को आदमी हमेशा पीछे बैठते वाह आजे मानेंगे आप खुद का बैठो इतनी होमवर्क जो मैं लेकर आएगा मैं तो नहीं खाता इसमें तो लग रहा है डंडे पड़ेंगे डंडे डंडे माम नहीं पड़ रहा डंडा तुम ही पड़ेंगे एक दिन ही बता दूं करने बहुत एग्जाम वाला नीचे ना दो पड़ जाए 12 में फिर बताऊंगा तो मैं चलो अनार का बड़ा आम का छोटे इमली की बड़ी इमली की छोटा उल्लू का बड़ा उल्लू का बड़ा ऊन का ऋषि ऐसा एड़ी जुगाड़ के 3 फोन और हम बैठियो नंबर Oh no!
चल ठीक है। अरे पंखा भी चालू नहीं था। नहीं पढ़ रहा था, दीदी बता रहा है का? बताइए दादागिरी बता रहा है। बता सही। रुक जा, वीडियो पे बता रही थी तो ये एकदम रुक जा 1 मिनट, बातें करना सेटेंगे। तुम ही भैया जान के बताऊंगा अब। तेरा नहीं साला, बता दे। तू क्या तेरी इच्छा होगी? तो जाने क्या तो बता दूं जब पबजी है तो पबजी वीडियो डालूंगा। कह रहा है भाई वो सामने आना, सामने। पढ़ तो ले तो ले वो तो पढ़ता रहा हूँ सर। मैं चिल्ला बड़ा मूवी भी समझ में है। मन में पढ़ रहा हूँ सर यार। चिल्ला के पढ़। माँ चांदी का Oh no! सर जा कौन सी बुक है इंग्लिश में लिखा है यार? आपके उसका पतली कमरिया मोरी हाय हाय हाय। तुम्हें बताते हैं क्या करे, हमको बताओ। कमरिया मोरी हाय हाय हाय। मार के समझाते हैं उसका क्या करे। अब तो आपने हमको क्यों दिया सज किया है? मुंह का बात तू ही पढ़। सज क्या है? होते होते क्या होते हम होते हम जाते हैं। यार तू तो पढ़ ले। जाते हैं हम बर्बाद। क्या जाते हम बर्बाद लड़की के चक्कर में। टाइम होगा चलो, 12 बजेगा चलो। आपने ये 12 बजेगा चलो, 12 बजेगा चलो। एक कप तेरा ताला मिला है। 12 बजेगा टाइम हुआ। चल चलो और चल चल चलो। चल आज लास्ट की तारीख है, 1 बजे होगी छुट्टी। अच्छा सर आओ सर तो सर कुर्सी पे बैठ जाओ। Oh नहीं तू no! पढ़, मैं पढ़ देख रहा हूँ। सब बैग पला का दादा सर नहीं पढ़े सही। नीचे का कानों का भाई मैं पढ़ के सुना दूं सर को। लड़की एक ऐसी चीज है जो मिलने के बाद प्यार में फंस जाते क्या हैं। लिखा है? बिहार में फंस जाते हैं। लड़की की चीज ऐसी है। आपके प्यार में हम फंस चुके हैं, आप हमसे प्यार जाते हैं, आपके प्यार में हो जाते हैं। ऐसे के बाद में क्या हो जाता है? अरे तू पढ़ा, तू पढ़। कल पढ़ लेंगे। मेरे को पंगट में जाना, हम दोनों को नेटा है यार, आज का ही हो रहा है। छुट्टी काटो, हम जेडो ने पढ़ा रहे अब तक। अरे कितने है पंगत? यही घर के पीछे। अच्छा मुंह नहीं खुला। टीका है यार, टीका। अच्छा वो काफी फोन को टीका है। कन्हैया, उसका नाम कन्हैया। हाँ चल पीछे जाओ। सर फिर हम भी जाते हैं ना। Oh no! अरे यार सर पानी भी लग जाए पंगा। नहीं यार, इनको नहीं देता। इनको नहीं बुलाया। ओए ये नहीं बुला रहा। सर हमारे नहीं बुलाए। चलो चलो। Uy, ma